علیکم جی. تو دوستو آپ دیکھ رہے ہیں الیکٹرانکس ڈاٹ اردو. تو آج ہم اس بی سی امپیئر چارجر کو ریپیئر کرنا سیکھیں گے. یہ ایک بی سی امپیئر کا چارجر ہے. اس کے اندر فالٹ یہ ہے کہ یہ بالکل ہی آف ہے, بالکل ہی ڈیڈ ہے. ٹھیک ہے جی. تو اگر آپ لوگوں نے میرا چینل ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز آپ لوگ میرا چینل سبسکرائب کریں, لائک کریں اور شیئر کریں. تو چلو ہم دیکھ لیتے ہیں کہ اس کو پاور پہ لگا کے. ٹھیک ہے جی, میں اس کو پاور پہ لگا رہا ہوں. یہ دیکھ سکتے ہیں اس کے اندر کوئی بھی ایل ای ڈی گلو نہیں کر رہی. ٹھیک ہو گیا جی. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس کے اندر کوئی بھی ایل ای ڈی گلو نہیں کر رہی. صحیح ہو گیا. اور اس کا کانٹا بھی ہے, وہ بھی آف لگا پڑا ہے. اس کے علاوہ میں اس کا بٹن بھی آپ کو چیک کروا دیتا ہوں. یہ دیکھ لیں, یہ بٹن آن پہ ہے, یہ میں نے آف میں کر دیا, یہ میرا آن پہ ہے بٹن. ٹھیک ہے جی, یہ آف میں, یہ آن میں کر دیا میں نے. ابھی بھی اس کا فین بھی آف ہے اور کوئی رسپانس یہ نہیں دے رہا. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں, کوئی رسپانس اس کے اندر نہیں آ رہا. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں, کوئی بھی ایل ای ڈی اس کی گلو نہیں کر رہی, نہ ہی یہ کچھ آن ہو رہا. یہ دیکھ سکتے ہیں. تو اس بی سی پہ چارجر کو ریپیئر کرنا آج سیکھیں گے. تو پہلے میں اس کو سارے کو کھول لیتا ہوں. کھولنے کے بعد ہم اس کو دیکھیں گے کہ اس کے اندر کیا فالٹ ہے. ٹھیک ہے جی. تو میں سارے کو کھول لیتا ہوں, کٹ کو باہر نکال کے پھر ہم دیکھتے ہیں کہ اس کے اندر کیا فالٹ ہے. جتنا دوستو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ میں نے اس کو کھول دیا ہے. تو اب ہم, میں آپ کو ایک چیز کا بتا دوں کہ یہ جو میرے پاس کور پڑے ہوئے, یہ جو چیزیں آپ لوگوں نے سنبھال کے رکھنی ہوتی ہے. ٹھیک ہے جی. یہ جو اس کے ربڑے, یہ آپ کو سنبھال کے رکھنے ہیں. ٹھیک ہے جی. یہ کپڑے والے جو ربڑے, یہ آپ لوگوں نے سنبھال کے رکھنے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے جی. اور اس کے علاوہ ہم اس کا فالٹ دیکھ لیتے ہیں. تو یہ پہلے تو بالکل ہی ڈیڈ تھا. تو میں اس کو ابھی سپلائی پہ لگاتا ہوں. پہلے یہ میرا سوچ ہے, اس کو میں سپلائی پہ لگاتا ہوں. یہ دیکھ لیں. اور اب ہم کیا کریں گے کہ اس کو کسی بھی چیز سے شارٹ کر کے دیکھیں گے. جیسا کہ میرے پاس کچھ وائر ہے, میں یہ وائر لیتا ہوں. ٹھیک ہے جی. اس کو ہم فیوز کو جو ہے شارٹ کریں گے. پہلے ہم یہ چیک کریں گے بھائی ہمارا فیوز اوکے یا خراب ہے. تو پہلے میں فیوز کو چیک کر لیتا ہوں. ٹھیک ہے جی. فیوز تو ویسے ہی خراب لگ رہا تھا کیونکہ پہلے سے ہماری جو لائن تھی وہ آ نہیں رہی تھی. تو اب ہم اس کو لگاتے ہیں, دیکھتے ہیں. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں ہمارا بلب فل گلو کر رہا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمارا فیوز بھی شارٹ ہے, لیکن اس کے آگے بھی کچھ شارٹیج ہے. ٹھیک ہے جی. تو وہ بھی ہم دیکھ لیتے ہیں. بہرحال آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں سے یہ پھٹا ہوا ہے. یہ جو ایک رجسٹر میں, میں آپ کو دکھانے کی کوشش کرتا ہوں, یہ جو ایک رجسٹر میں یہ بری طرح سے پھٹی ہوئی ہے. اس کا ویلیو بھی ہمیں صحیح طرح سے معلوم نہیں ہو رہی. ٹھیک ہے جی. اس کی جو ویلیو ہے وہ بھی ہمیں صحیح طرح سے معلوم نہیں ہو رہی. ٹھیک ہو گیا جی. تو یہ ساری پھٹی ہوئی ہے. تو اب ہم اس کو دیکھتے ہیں. تو یہ پہلے بھی کسی کاریگر نے جگاڑ مارے ہوئے ہیں. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں, یہاں پر بہت سارے جگاڑ لگے پڑے ہیں. اصل میں یہ کسی سے ہو کے میرے پاس آیا ہوا ہے, یہ کسی نے نکالا ہوا ہے. اور کٹ کو پہلے ہی بہت زیادہ اس نے ڈسٹرب کیا ہوا ہے. تو پتہ نہیں اس نے کیا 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 ہوا ہے. یہ دیکھ سکتے ہیں, یہ کسی کاریگر سے ہو کے آیا ہے, یا تو پھر کسی بندے نے خود نے جا کے گھر پہ کھولا ہے اس کو. بہرحال اس کو آپ دیکھ سکتے ہیں, اس کی آئی سی بھی نکالی ہوئی ہے اور اس کا جو موسفٹ ہے وہ بھی نکالا ہوا ہے. اور دیکھ لیتے ہیں اس کے اندر کیا فالٹ ہے. بظاہر تو یہی نظر آ رہے ہیں. تو ابھی ہم کیا کریں گے کہ ہم اسی سپلائی کو نہیں بنائیں گے, کیونکہ اس میں پتہ نہیں کیا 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 ہوا ہے اس بندے نے. کیونکہ اس کا موسفٹ بھی شارٹ ہے, کیونکہ یہ فل شارٹ بتا رہا ہے. تو اس کا موسفٹ 100% شارٹ ہوگا. تب جا کے اس کو سمجھ نہیں آئی ہے بندے کو. اور یہ آئی سی بھی آپ دیکھ سکتے ہیں, یہ آئی سی بھی بندے نے لگائی ہے, شاید نکالی ہے, پتہ نہیں کیا کیا ہوا ہے اس نے. یہ آئی سی لے لیا. بہرحال ہم اب کیا کرتے ہیں کہ اس کو ساری سپلائی کو نکالتے ہیں. ٹھیک ہو گیا جی. یہ میں آپ کو دکھانے کی کوشش کرتا ہوں, یہ جتنے بھی پارٹس ہیں میں سارے اس کے نکال دیتا ہوں. اس کے ساتھ میں کیا کرتا ہوں کہ ایک جو بازار سے سپلائی ملتی ہے, ایس ایم پی ایس سپلائی, وہ ہم اس کے اندر لگائیں گے اور دیکھیں گے یہ چالو ہوتا ہے یا نہیں. ٹھیک ہے جی. تو میں یہ سارے پارٹس نکال دیتا ہوں, اس کے بعد میں آپ کو آگے دکھاتا ہوں. میں سارے پارٹس دیکھ سکتے ہیں کہ میں نے یہ سارے پرزے نکال دیے ہیں. اصل میں خراب جو چیز تھی وہ یہ تھی. ٹھیک ہے جی. میں نے آئی سی کو بھی چیک کر لیا, یہ بھی آئی سی خراب تھی اور یہ رجسٹر بھی خراب تھی. ٹھیک ہے جی. بڑے والی اور یہ چھوٹے والے رجسٹر میں خراب تھی. یہ تینوں چیزیں خراب, یہ چاروں چیزیں خراب تھی. اور یہ جتنے کمپوننٹ ہیں یہ سارے صحیح ہیں, میں نے ویسے ہی نکالے ہوئے ہیں. اصل میں میں نے ایک ویڈیو میں نے یہ ایک ایس ایم پی ایس سپلائی لگا کے دکھائی تھی, جس میں میں نے یہ بولا تھا کہ میں اگر ساری چیزیں نکال دوں اس کے بعد بھی یہ لگا سکتے ہیں آپ. تو مجھے دو تین کمنٹس آئے تھے, اور میرے اپنے ہی شہر کے کاریگر کچھ حضرات تھے,
वो कह रहे थे कि भाई आप अगर इतनी सारी चीजें निकाल दी तो आपका जो ये फीडबैक की जो है आउटकॉपलर है ये काम नहीं करेगा, ये वो बहुत सारे ऐसे छोटे जहन वाले कारीगर भी थे। असल में ऐसे कहना तो नहीं चाहता लेकिन जो कहते हैं उनको ये बताना चाहता हूँ, लेकिन मुझसे भी अच्छे से अच्छे कारीगर बैठे हुए हैं, मैं तो कुछ भी नहीं उनके सामने, लेकिन मैं बहरहाल आपको ये दिखाने की कोशिश कर रहा था कि अगर आप सारी चीजें निकाल दें तो भी ये काम चल सकता है। तो मैंने पहले भी एक वीडियो में मैंने बताया था कि आप सारी चीजें निकाल के ये लगा सकते हैं, तो वैसे ही मुझे कमेंट आए थे। तो ये आप देख सकते हैं मैंने ये जितनी भी इधर चीजें लगी हुई थी मैंने सारी निकाल दी है। अगर ये चाहूँ तो मैं ये निकाल भी सकता हूँ लेकिन मुझे इसकी जरूरत नहीं है, क्योंकि मुझे ये आप देख सकते हैं पीछे से, अगर मैं चाहूँ तो इनको भी निकाल सकता हूँ। ठीक है जी, कहाँ गया ये ऑटो कपड़ा लगा हुआ, तो चाहूँ तो मैं इनको भी निकाल सकता हूँ क्योंकि इसके अंदर कोई इतनी बड़ी रॉकेट साइंस नहीं है, क्योंकि ये देख ले ये कुछ भी नहीं है, ये भी मैं अगर निकालना चाहूँ तो निकाल सकता हूँ, लेकिन मैंने इसको इसलिए छोड़ा हुआ है क्योंकि अगर मैं इसको निकालूँ तो मुझे क्या फायदा तो नहीं होगा, क्योंकि मुझे अगर मैंने इसको इसलिए निकाले हैं यहाँ से पार्ट्स क्योंकि मुझे यहाँ पर सप्लाई लगानी है, जो मैं नई सप्लाई लगा हूँ वो यहाँ पर लगानी है, और जो इसका जो ये वाला ट्रांसफर होता है मॉस्फेट जो होता है ये मुझे लगाना है इसकी बॉडी के साथ, तो ये मैं करने वाला हूँ। तो मैं आज आपको दिखाता हूँ ये मैं कैसे लगाता हूँ। तो मैं इस सप्लाई को खोल लेता हूँ और आपको दिखाता हूँ ये सप्लाई कैसी है और कौन सी सप्लाई, तो मैं आपको ये सप्लाई दिखा देता हूँ। ठीक हो गया जी, ये है भाई इसकी सप्लाई, ये जितने पार्ट से मैं इसको अलहदा कर देता हूँ साइड पे कर देता हूँ। ठीक हो गया जी, ये देख सकते हैं ये है मेरे पास सप्लाई एक जिसके साथ मुझे ये मिले हैं। तो अभी हम ये लगाएंगे और आपको दिखाएंगे ये कैसे रहेगी। ये आप देख ले, ये मैंने यहाँ पर रखने के लिए जगह बनाई है। ठीक है जी, और जो ये वाला मेरा मॉस्फेट है ये मैं लगाऊंगा इस बॉडी के साथ। ठीक है जी, इसकी जो बॉडी है मैं उसके साथ लगाऊंगा। तो ये सारा मैं लगा लेता हूँ और आपको फिर मैं बाद में बताता हूँ कि ये कैसे लगाए जाते हैं, क्योंकि मैं एक ही बनाऊँ ये काम करने के लिए, या तो काम करूँ या तो रिकॉर्ड करूँ, तो इसलिए मैं पहले इसको लगा लेता हूँ और उसके बाद मैं आपको डिटेल से समझाऊंगा। ये जो ब्लू वायर है ये मैं निकालता हूँ। ठीक है जी, ये ब्लू जो वायर है मैं इसको निकाल देता हूँ। ये आप देखिए ये हमारी काम की नहीं है, ये मैंने निकाल दी है, इसको मैं बाहर ही निकाल देता हूँ। ये देख रहे हैं, ठीक है जी, ये हो गया। अभी हमारी ये दो वायर बचती हैं ब्लैक और रेड, ये हम दोनों लगाएंगे इससे हमारी सप्लाई के अंदर। तो जैसे कि मैंने पहले ही बताया ब्लैक वायर जो हमारी है वो ग्राउंड पे लगेगी और जो रेड वायर है हमारी वो ट्रांसफर के सेंटर पे लगेगी। ये ट्रांसफर का सेंटर है मैं यहाँ से ही लगा लेता हूँ। ये आप देख रहे हैं ये ट्रांसफर का सेंटर है, मैं यहाँ पे लगा लेता हूँ। ये देख ले ये ट्रांसफर लगा होता है इधर, ये ट्रांसफर का सेंटर है, मैं यहाँ पर लगा लेता हूँ इसको। आपको डिटेल से मैं दिखाऊंगा, मैं ऊपर ऊपर से आपको दिखा के ये लगा के दिखा रहा हूँ, उसके बाद मैं आपको डिटेल से बताऊंगा। पहले मैं ऊपर ऊपर से लगा के आपको दिखा रहा हूँ, मैं फटाफट इसको लगा लेता हूँ आप देखें। तो मैं इसको जल्दी जल्दी लगाता हूँ। सही हो गया जी, और इसके बाद हम ये ब्लैक वायर है ये हम ग्राउंड पे लगाएंगे। सही हो गया जी, आप देख सकते हैं ये मैंने ब्लैक वायर जो है हमने ग्राउंड में लगा लिए, ये इसका ग्राउंड है। ये देख लें ये यहाँ से यहाँ तक आ रही है, ये इधर लगी है जंपर लगा हुआ, ये देख लें ये जंपर लगा हुआ, तो ये यहाँ से होती हुई यहाँ तक आ रही है और ये देखें यहाँ पर ग्राउंड है। ये कैपेसिटर का जो ये वाली साइड है व्हाइट वाली साइड ये ग्राउंड होती है, मैंने पहले भी बताया हुआ है ये व्हाइट वाली साइड ग्राउंड होती है, तो ये यहाँ पर ग्राउंड है और यहाँ से जंपर मारा हुआ है वो यहाँ पर आ रहा है, तो मैंने यहाँ पर एक वायर लगा लिया ब्लैक वायर। ठीक है जी, और उसके बाद ये सेंट्रल वाली जो पॉइंट है ये देख रहे हैं तीन पॉइंट होती है मॉस्फेट की, ये प्रिंट भी टूटे हुए हैं, ये किसी कारीगर हजार की मेहरबानी है ये तोड़ दिए प्रिंट सारे। तो सेंटर वाले पॉइंट में मैंने इसको लगाया हुआ है, ये देख लें रेड वायर को मैंने सेंटर पे लगाया हुआ है और ये सेंटर हमारी एसएमएस जो ट्रांसफार्मर होता है बड़े वाला इस पे लगी होती है। ठीक है जी, तो ये इसका साथ ये लगा होता है कैपेसिटर, इसकी जो पॉजिटिव है वो यहाँ पर आती है इसी ट्रांसफार्मर की दूसरे एंड पर, और उधर से ये निकलते हुए यहाँ पर आती है हमारे मॉस्फेट की सेंट्रल पॉइंट पे आती है। जो बहरहाल मैंने ये लगा लिया है, मैं आपको ये दिखा भी देता हूँ पीछे से, ये देख लें आपको मैं ये दिखा भी देता हूँ। सही है, ये देख लें तो ये मैंने सारी लगा ली है। अब हम क्या करते हैं कि सप्लाई को ये मॉस्फेट लगाएंगे और वो हम लगा के देखते हैं। ठीक है जी, तो क्योंकि मैं अभी सारी को फिट करता हूँ उस बॉडी के साथ जो इसकी अपनी बॉडी है उसके साथ फिट करता हूँ और मॉस्फेट भी लगा लेता हूँ, उसके बाद हम देखते हैं। देख सकते हैं कि ये मैंने सारी बॉडी को फिट कर लिया है, इसको बॉडी में मैंने इसको लगा लिया है किट को। ठीक है जी, तो अब हम क्या करेंगे इसको फिट करेंगे। मैंने ये इसका मॉस्फेट जो निकाला हुआ था उसमें मैंने वायर्स भी लगा दी हैं, आप लोगों ने ऐसे तीन वायर्स लगा लिए हैं मॉस्फेट के ऊपर, जो कि मैंने इसमें से ब्लू वायर निकाली थी वो मैंने इस पे डाल दी है। ठीक है जी, तीन पीस बना के मैंने इस पे लगा लिए।
तो अब हम इसको बाड़ी के साथ इधर फिट करेंगे, ठीक है जी। आप लोगों ने एक चीज का बहुत ही ख्याल करना है, आप लोगों ने ये चीज आप लोगों ने जहन पे रख लेनी है, जो इसके साथ ये मिलती है, पेपर मिलता है, ये मिलता है या तो फिर कहीं पर तो ये मिलता है, आप लोगों ने ये चीज संभाल के रखनी होती है, क्योंकि ये लगानी होती है हमारी बॉडी के साथ। अगर ये नहीं लगाएंगे तो ये हमारी बॉडी शार्ट हो जाएगी। आप लोगों ने इस चीज का बहुत ही ख्याल करना है, ठीक है जी। आप लोगों ने इस चीज का बहुत ख्याल करना है, आप लोगों ने ये चीजें लगानी है। अगर आप लोग ये नहीं लगाओगे तो ये बॉडी शार्ट भी हो सकती है, शार्ट मारेगी आपको, ये अच्छा खासा शार्ट मारेगी आपको, ये आप लोगों ने जहन पे रखना है। आप लोगों ने ये पत्रियां आप लोगों ने इसके पीछे जरूर लगानी है, ठीक है जी। तो अभी मैं लगाता हूँ, आपको दिखाता हूँ, आप लोगों ने भी इस तरह से ये लगानी है। ये बाड़ी के साथ ही मिलती है, जब ये लेके आते हैं हम, ये सप्लाई लेके आते हैं, उसके साथ हमें ये चीजें मिलती है। तो आप लोगों ने ये चीजें जरूर लगानी है, ये मैं आपको बार बार गाइड कर रहा हूँ, ये आप लोगों ने जरूर लगानी है, ठीक है जी। ये चीज आप लोगों ने जहन पर रखनी है कि ये आप लोगों ने बाड़ी में लगानी है, उसके बाद आप लोगों ने ये मॉस्किटो लगाना है। तो अभी मैं लगाता हूँ, आपको दिखाता हूँ, ठीक है जी। तो मैं अभी इसको लगाता हूँ और फिर मैं आपको दिखाता हूँ कि ये क्यों लगानी जरूरी है। तो मैं अभी इसको लगाता हूँ, आप देखें कि ये हमें इस बॉडी में लगानी बहुत ही जरूरी है, वरना ये हमारी बॉडी के साथ शार्ट हो जाएगी। तो मैं अभी इसको लगाता हूँ, आपको दिखाता हूँ, आप देख लें इसको, मैं इसको डबल करके लगा रहा हूँ। अगर आपके पास यही एक ही मिलती है, यही सही है, अगर नहीं मिलती तो फिर भी आप लोगों ने ये कहीं से लेके भी आप लोगों ने लगानी है, ठीक है जी। वैसे आप लोगों ने इसको नहीं लगाना, ये मैं आपको गाइड कर रहा हूँ कि वैसे आपको नहीं लगाना, ये आपको ये सप्लाई के साथ मिल जाता है, आप लोगों ने ये ले लेनी है, ठीक है जी। ये लेके उसके बाद आप लोगों ने इस बॉडी को लगानी है, ये आप लोगों ने जहन पे रख लेना है, ठीक है जी। ऐसा ना हो कि फिर कल कोई नुकसान हो जाए, फिर आप मुझे ही कहते पड़े। तो आप लोगों ने इस चीज का बहुत ही ख्याल करना है, आप लोगों ने इसको बॉडी के साथ लगा लेनी है, जो इसके साथ मिलते हैं वाशर वगैरह, सॉरी वाशर कह रहा हूँ, इसके साथ जो पेपर मिलते हैं, ये पेपर वगैरह हीट सिंक को डिसॉल्व करने के लिए मिलती है, ये आप लोगों ने इसको रखना है अपने पास, सही है जी। तो मैं अभी इसको लगाता हूँ, वो आप देख लें अच्छी तरह से, मैं इसको लगाने की कोशिश करता हूँ, शायद मेरे से अच्छी तरह से लग जाए, इसको अच्छे से टाइट करना है, हल्का टाइट करके छोड़ना नहीं इसको। आप लोगों ने जितना इसको अच्छा टाइट करोगे ये उतना ही ज्यादा चलेगा, ठीक है जी। ये आप देख सकते हैं मैंने इसको अच्छी तरह से टाइट कर लिया है, ये आप देख सकते हैं मैंने इसको अच्छी तरह से टाइट कर लिया है, ठीक है जी। आप लोगों ने भी ऐसे ही कर लेना है। वैसे ही अगर आपको ऐसी अगर पट्टी मिल जाती है तो ठीक है, अगर नहीं मिलती तो आपको वरना ऐसा पेपर मिलेगा वो आप लगा लें। ये दो चीजें आपको इस डब्बी के अंदर मिलती है, मैं आपको डब्बी दिखा देता हूँ, इस डब्बी के अंदर मिलती है, ये हर पावर सप्लाई के साथ मिलती है, ये पेपर और ये प्लास्टिक, अगर इन दोनों में से एक कोई भी मिल जाती है, एक ही मिल जाती है तो वो भी लगा सकते हैं आप, ठीक है जी। तो मैंने, मेरे पास दो पड़ी थी जैसे फालतू पड़ी है, तो मैंने वैसे ही लगा ली है। आप लोगों ने इस चीज का ख्याल करना है, ठीक है जी। तो आप लोगों ने ये पीछे से पट्टी आपको जरूर लगानी है, ठीक है। ये लगाने के बाद मैं आपको ये दिखा दूं, ये तीन वायर्स हमारे पास बच गए हैं, तो अब हम ये लगाएंगे इसके साथ, ठीक है जी। तो ये वैसे ही लगानी है जैसे ये लगा हुआ था, आप लोगों ने जब इसको निकालें तो वैसे ही आप लोगों ने देख के फिर लगानी है, ठीक है जी। तो जैसे ये लगा हुआ था मैं वैसे इसको लगाता हूँ, तारे में लगा लेता हूँ इसकी, तो फिर मैं आपको दिखाता हूँ, ये मैं आपको दिखाई देता हूँ ये लगा के, ठीक है जी। ये आप देखें, मैं इसको अभी लगाता हूँ, जैसे जैसे इसके ऊपर लगी हुई थी मैं वैसे ही इसको लगाऊंगा, ठीक हो गया जी। जैसे इसके ऊपर लगी हुई थी मैं वैसे इसको इसके ऊपर लगाऊंगा। तो असल में हमें तो पता है कहाँ पर कौन सी चीज लगानी है, लेकिन आप तो नहीं हो तो फिर आप लोगों ने इस चीज का ख्याल करना होता है, ठीक है जी। आप लोगों ने इस चीज का ख्याल करना होता है, ठीक है। मैं लगा लेता हूँ, ठीक हो गया जी। तो मैं इसको अभी लगा रहा हूँ, वो आप देख लें। तो मैं अभी इसके लगा लेता हूँ, टांके वाके लगा लेता हूँ, फिर मैं आपको आगे दिखाता हूँ, क्योंकि मैं टांके लगा लेता हूँ, फिर मैं आपको इसको वायर को लगा लिया है। आप लोगों ने जैसे ये यहाँ से मॉस्फेट निकालें, जैसे ही आप लोगों ने लगा लेना है, ठीक है जी। जैसे आप लोगों ने मॉस्फेट यहाँ से निकालना होता है, वैसे ही आपने लगा लेना है। अगर वैसे भी अगर आपको समझ नहीं आता तो आप ये देख लें, यहाँ पर आपको हर चीज का मिल जाता है डायग्राम। ये आप देख रहे हैं, इसकी जो पिक्चर है ये आप देख रहे हैं, ये इसकी पिक्चर मॉस्फेट सीधा लगा हुआ है। तो आप लोगों ने भी इसको सीधा रख के एक एक वायर लगा लिया, ठीक है जी। तो मैं इसकी वायर मैंने लगा ली है, अब मैं इसको सारे को फिट करूंगा और चला के देखेंगे कि ये हमारा काम करता है कि नहीं करता, ठीक है जी। तो मैं इसको सारे को फिट कर लेता हूँ और फिर उसके बाद मैं आपको आगे दिखाता हूँ। तो आप देख सकते हैं कि मैंने सारे को असेंबल कर दिया है, ठीक है जी। तो मैंने सारे को फिट कर दिया है, अब हम इसको टेस्ट करेंगे, ठीक है जी। ये आप देख सकते हैं, ये वही है, वही कंपनी है। तो अब मैंने इसको सारे को फिट कर लिया है, तो अब हम इसको टेस्ट करेंगे। तो टेस्ट करने के लिए मेरे पास एक ये बैटरी है, ठीक है जी, और एक मेरे पास ये बल्ब है, ठीक है जी, ये 9 एम्पीयर का बल्ब है।
तो ये हम दोनों चेक करेंगे और देखते हैं कि ये हमारा जो ये मैंने चार्जर बनाया है ये सही तरह से वर्क करा के नहीं कर रहा, ठीक है जी। तो पहले हम क्या करते हैं, ये ब्लैक वायर है, ये हम इस पे लगा लेते हैं, इस बल्ब को मैंने बल्ब को लगा दिया और इसकी जो रेड वायर है ये मैंने हाथ में पकड़ी हुई है, ठीक है जी। ये जो इसकी रेड वायर है मैंने हाथ में पकड़ी हुई है। तो अब हम क्या करते हैं, पहले इसको हम चालू कर लेते हैं, ये पावर में लगा लेता हूँ मैं। ये आप देख सकते हैं इसकी ग्रीन एलईडी शो हो गई है, ठीक है जी। ये इसकी जो ग्रीन एलईडी है वो जल रही है। तो अब हम इसको चला के देखेंगे और देखते हैं कि ये हमारा वर्क कर रहा है कि नहीं कर रहा। तो जब ये वर्क करेगा तो हमारा ये बल्ब भी ग्लो हो जाएगा और हमारी रेड लाइट भी ऑन हो जाएगी, ठीक है जी। तो ये मैंने बैटरी की जो वायर है मैंने एक ये रेड प्रो पे रखी हुई है और ये मैं ब्लैक पे रखूंगा, ठीक है जी। ये अभी हमारा सप्लाई चालू है। अब हम इसके ऊपर लोड देते हैं, लोड देने के बाद वो इसकी ग्रीन रेड एलईडी शो करेगी, ठीक है जी। तो ये आप देख सकते हैं इसकी रेड एलईडी शो कर रही है, इसका मतलब ये है कि ये अभी चार्जिंग मोड में है, ठीक है जी। ये अभी चार्जिंग मोड में, जब इसकी चार्जिंग फुल हो जाएगी तो ये ग्रीन एलईडी भी आ जाएगी, ठीक हो गया जी। ये दोनों वर्क कर रहे हैं। तो ये मेरी वीडियो आपको कैसे लगी, अगर ये मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी तो प्लीज आप लोग मेरी इस वीडियो को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करें। तो अब तक के लिए अल्लाह हाफिज, इंशाल्लाह अगली वीडियो के लिए जल्द हाजिर होंगे। खुदा हाफिज़।